हेलो, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं हम किस तरह से यूट्यूब शॉर्ट वीडियोज़ के लिए या लॉन्ग वीडियोज़ के लिए विदाउट कॉपीराइट साउंड किस तरह से हासिल कर सकते हैं। सिंपली आपको अपना क्रोम ओपन कर लेना है। अब जैसे ही दोस्तों आप अपना क्रोम ओपन करोगे तो आपको सर्च बार में टाइप कर लेना है कॉपीराइट साउंड फ्री यूट्यूब वीडियोज़। ओके, आपको यूट्यूब वीडियोज़ भी लिखना है। अब जैसे आप ये सर्च करेंगे तो यहाँ पर ये वाली वेबसाइट आ जाएगी। ओके, आप इसके ऊपर क्लिक करके यानी कि मैं आपको ओपन करके बता भी देता हूँ। आप सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके अपने यूट्यूब वीडियोज़ के लिए साउंड डाउनलोड कर लीजिएगा। और भी बहुत सारी वेबसाइट आ सकते हैं दोस्तों, मैं ये वेबसाइट रिकमेंड नहीं करता ही क्योंकि सर्चिंग लिस्ट में पहली उस नंबर के ऊपर आ रही है। बाकी आप अपनी मर्ज़ी से भी कोई भी वेबसाइट चूज़ करके अपना पसंदीदा